Hello students, today we are going to study about regulation of glucocorticoid secretion. हमने पहले क्लास में पढ़ा था कि different action of glucocorticoid on carbohydrate, protein, metabolism, fat metabolism and then we also saw action of glucocorticoid on different systems, nervous system, kidney, bone, etc. But today we will discuss about how this glucocorticoid secretion is regulated, what are different hormones that affect glucocorticoid secretion from the adrenal cortex. ठीक है, तो सबसे पहला हार्मोन जो दैट इज इम्पॉर्टेंट दैट इज CRH, corticotropic releasing hormone. And you all know this is synthesized and stored in where? Hypothalamus. Then ACTH from anterior pituitary, and we always have a negative feedback, glucocorticoid negative feedback, which control the glucocorticoid secretions. The negative feedback may be a long loop negative feedback or a short loop negative feedback. अगर तुम्हारा cortisol से negative feedback हो रहा है, that is the long loop. Short loop में ACTH से, ठीक है, वो हम लोग देखेंगे. तो ये दो hormones इसके बारे में लोग गहराई से डिस्कस करेंगे, CRH एंड ACTH. एंड आप देख सकते हो कि इमोशंस जो हमारे लिम्बिक सिस्टम में होते हैं वहां से स्ट्रेस जो कि वायर रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम वहां से ये स्ट्रेस का स्टिमुलाई होता है, या डायर्नल वेरिएशन इन रिदम दैट डिराइव्स फ्रॉम लिम्बिक सिस्टम एंड सुप्रा कैस्मेटिक न्यूक्लियस. ये जो न्यूक्लियस है लिम्बिक सिस्टम और सुप्रा कैस्मेटिक न्यूक्लियस दैट गवर्न्स द डायरनल वेरिएशन. डायरनल वेरिएशन मीन्स सिक्रीशंस आर डिपेंडेंट ऑन डे एंड नाइट, दे विल हैव डिफरेंट कंसंट्रेशन इन डे, डिफरेंट कंसंट्रेशन इन नाइट. सो दैट डिपेंड्स, दैट इज नोन एज डायरनल वेरिएशन. ठीक है, वी विल सी ऑल दिस. Just to show you the figure, we'll have to discuss all this. I was talking about the negative feedback. This is a long loop of negative feedback because it's coming all the way from the cortisol, and these are the short loop. These are the short loop. These are the short loop of from ACTH. Okay, we will discuss all this. Now, since this CRH and ACTH are related to regulation, we will discuss it. What are the role of corticotropin hormone in regulating the glucocorticoid secretion, right? So let's talk about corticotropic hormone. This corticotropic hormone, releasing hormone, is secreted by the small cells of paraventricular nucleus of hypothalamus. So this is the paraventricular nucleus of hypothalamus which secretes not only the CRH but also ADH, right? This paraventricular nucleus of hypothalamus secretes not only CRH but also ADH. And this CRH, corticotropin releasing hormone, is a final mediator of the regulatory inputs of glucocorticoid. So whatever inputs are there for regulation of glucocorticoid, be it stress, be it emotional stimuli, be it diurnal variation, all these has to mediate through CRH for performing the function. Okay, and for your kind information, the CRH is a 41 amino acids. Now, what controls this CRH secretion? I told you, different input that comes to actually regulate the glucocorticoid secretion has to regulate first of all and at the first hand CRH secretion. Then only CRH will control the glucocorticoid, right? ACTH and glucocorticoid. So first CRS has to be controlled, and for that there is stressful stimuli. Example, pain, anesthesia means loss of sensation, surgery, hemorrhage, all these are stressful conditions. These are demanding conditions which ultimately increases the cortisol secretion within the minutes as 20-fold. Within minutes you will have, after this process, pain, anesthesia, surgery, hemorrhage, within minutes
20 times increase in cortisol level will be there, and they primarily act on hypothalamus to increase the secretion of CRH via reticular activating system. So they will first go to reticular activating system, all these emotional stresses and all, and CRH from there it will activate, you know, the paraventricular cells of hypothalamus to secrete CRH, right? The tract from the reticular activating system are cholinergic. So the stimuli that goes towards RAS, right? From RAS, the cholinergic fiber comes, and of course the Raphe nucleus also comes, that gives catecholaminergic and serotonergic fibers. So you have three neurotransmitter from the RAS coming on and affecting your paraventricular cell to secrete CRH. What are those? These are cholinergic fiber, they are catecholaminergic, that means what is catecholamine? Dopamine ho gaya, adrenaline ho gaya, non-adrenaline ho gaya, chahi epinephrine, non-epinephrine bol do. Serotonergic means serotonin. Ye sab neurotransmitter jo hai, ye affect karta hai paraventricular cells mein, and this can affect the secretion of CRH, right? Then let's come to circadian rhythm, how it affects the CRH. You know, CRH secretion and of course the ACTH and cortisol secretion, so circadian rhythm. We all know that CRH, ACTH and even cortisol for that purpose, they all follow the circadian rhythm. That means they all have a different concentration in day and different concentration in night, right? So if the serotonergic, if suppose somehow in some disease, if this serotonergic fiber that was coming through the RAS to the paraventricular cell and the cholinergic connections of the limbic system and hypothalamus, they are all cut, what will happen? Of course your circadian rhythm will be abolished, but the response to stress are still retained. Why they are retained? Because ultimately you are not, your CRH is not affected only by these connections. There are other connections also which affect the CRH. So of course when this where the limbic systems and suprachiasmatic nucleus that are damaged, that are mainly responsible for the circadian rhythm, then you will have abolished circadian rhythm. Means day and night, no problem, it will not control the secretions of CRH, right? ACTH on hypothalamus. Now, this is a short loop mechanism, feedback mechanism. This ACTH from anterior pituitary will go to the hypothalamus and reduces its secretions. Glucocorticoids exerts a long loop negative feedback, okay, CRH. But here you have to remember, I told you that some cortisol will act, those cortisol acting directly on hypothalamus will have a negative long loop feedback. But those cortisol that has formed out of, that goes via RAS, they will increase the CRH secretion. यहाँ पर ध्यान रखना है, मैं यहाँ भी कॉर्टिसोल बोल रहा हूँ और मैं यहाँ भी कॉर्टिसोल बोल रहा हूँ. I am not changing my words. But what I am telling you is that this glucocorticoid from the adrenal cortex will have a direct negative effect, feedback, long feedback mechanism, long feedback loop. But in here, the cortisol is here and there secreted sometimes, and which in the blood. And that can again, stimulate the formation of the, this CRH. Okay. You can see the diurnal variation if you want. Chaikachuski, sorry. So you can see the diurnal variation you want. Now you will agree with me that the peak. The CRH is having the peak, the ACTH is having the peak, the cortisol is having, they are literally same. I mean, these are followed by each other. Like this follow this, cortisol secretion follow, cortisol peak for that purpose follows the peak of the ACTH, ACTH peak followed by the CRH. Why? Because CRH is controlling ACTH, ACTH is controlling the cortisol. ठीक है? इसलिए इन लोग का पिक जो है वो राइट साइड, ये राइट साइड में जाता है. जैसे जैसे पीछे जाए
दूसरे हार्मोन में राइट साइड डेबिट हो रहे हैं, ठीक है। और हम देख सकते हैं हमारा कब कोर्टिसोल लेवल चाहे कोई भी जो हार्मोन है वो कब ज्यादा है, इट इज बिटवीन यू कैन सी 8 to 9 AM मॉर्निंग, कब कम है यू कैन सी 8 PM 8 PM to 12 AM राइट। तो नाइट में कम और दिन में जाए सुबह में जाए, ठीक है, दिस इज नोन एज डायनल वेरिएशन। नाउ व्हाट आर द मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, आई हैव समथिंग हियर नोट्स आई थिंक सर, मे बी व्हाट इज दिस, ओके व्हाट इज राफिनिक्रे, दे आर पार्ट ऑफ लिम्बिक सिस्टम, ओके दिस इज अ पार्ट ऑफ लिम्बिक सिस्टम। ओके सो नाउ वी विल डिस्कस मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ऑफ CRH, ठीक है। द CRH रीचेज द एंटरी पिट्यूटरी थ्रू द हाइपोथैलेमिक हाइपोफिसियल पोर्टल सिस्टम। नाउ व्हाट इज पोर्टल सिस्टम करें ये बताएं। पोर्टल सिस्टम उसको बोलते हैं जो एक ब्लड वेसल्स और दूसरे ब्लड वेसल्स को थ्रू द कैपिलरी जोड़े, उसको बोलते हैं पोर्टल सिस्टम। जैसे कि एक आर्ट्रियोल दूसरे आर्ट्रियोल में गया थ्रू द कैपिलरी, उसको बोलते हैं पोर्टल सिस्टम। बहुत जगह पोर्टल सिस्टम है हमारे पास। तो ये जो CRH है ये बनता कहाँ है, दैट इज पैराविकुलर सेल्स ऑफ हाइपोथैलेमस राइट, एंड इट रीचेज द एंटरी पिट्यूटरी थ्रू द दिस एक्स पोर्टल सिस्टम, हाइपोथैलेमिक हाइपोफिशियल पोर्टल सिस्टम एंड एक्स बाई साइक्लिक AMP मैकेनिज्म थ्रू CRH रिसेप्टर, ठीक है। तो दिस इज द पोर्टल सिस्टम थ्रू विच इट इज फॉर्म, थ्रू इट इज कैरीड फ्रॉम द हाइपोथैलेमस टू एंटरी पिट्यूटरी थ्रू दिस पोर्टल सिस्टम, रिमेंबर दिस पोर्टल सिस्टम राइट। नाउ व्हाट आर द एक्शन ऑफ CRH, व्हाट आर द एक्शन ऑफ CRH, पहला स्टिमुलेशन ऑफ सिंथेसिस एंड रिलीज ऑफ ACTH। These CRH, they act on the cells known as corticotrophs in entry pituitary. Okay? This CRH acts on corticotrophs of entry pituitary and it is the main function. If they and produce the ACTH. If there is a lack of CRH, then that greatly impairs the ACTH diurnal rhythm and its responses to stress. So ACTH secretions are mainly dependent upon the CRH. Of course, there will be secretions, but the major amount of secretions will not be there. And if the demanded amount of required amount of ACTH is not there, it will hamper the diurnal and the response to stress also. Okay. Dusra hai, they stimulate the synthesis and release of pro-opiomelanocortin. Very important. This CRH can stimulate the synthesis and release of pro-opiomelanocortin. Very important and very frequently asked in a PG examination. Very frequently. Product by acting on corticotrophs of anterior pituitary via the cyclic AMP mechanism. So, they again here by the cyclic AMP mechanism, they act on corticotrophs, same cells, and from the same cells, this pro-opiomelanocortin is produced. Of course, now you will say, "By same cell has a same mechanism, hai to ye different product kyun?" Different product. Isiliye ki jo second messenger hota hai cyclic AMP ke baad, wo kis enzyme ko जरूरत पड़ने पर किस एंजाइम को एक्टिवेट करता है वो डिपेंडेंट है। वो फॉस्फेटेज को कर रहा है या फिर दूसरे एंजाइम को वो एक्टिवेट कर रहा है, इनहिबिट हो रहा है सेल की स्टिमुलेट हो रहा है, ये सब सिचुएशन पर डिपेंड करता है। उस हिसाब से प्रो ओपियोमेलानोकॉर्टिन और ये ACTH जो है रिलीज होते रहता है। अदर एक्शन ऑफ CRH, अदर एक्शन ऑफ CRH, CRH रिसेप्टर्स आर ऑल्सो फाउंड थ्रू आउट
the brain and spinal cord. CRH is okay. Now CRH receptors are also found throughout the brain and spinal cord, and CRH is also synthesized in many peripheral cells also. So not only the corticotrophs in anterior pituitary that synthesizes, but some CRH can also be synthesized. CRH is from the which cells? Which cell we study? Paraventricular nucleus. So CRH is not only secreted from the paraventricular nucleus of hypothalamus, but also from different other parts of the body. Okay. Including the immune cells. What are the immune cells? Immune cells are lymphoid organ, jahan par B cells or T cells banta hai, ya cells in the skin. Other action of CRH related to or independent of ACTH include, means some are the action of CRH which is through the ACTH or without the ACTH involvement. कभी कभी डायरेक्ट एक्शन भी होता है सीएच का, और कभी कभी एसीटी के थ्रू होता है. वो सब एक्शन है. सेंट्रल अराउजल मतलब कि रास को एक्टिवेट करेगा. इंक्रीज इन ब्लड प्रेशर, डिम्यूशन ऑफ रिप्रोडक्टिव फंक्शन बाई डिक्रीजिंग द सिंथेसिस ऑफ गोनाडोट्रॉपिक रिलीजिंग हार्मोन. इट इज इंपॉर्टेंट है ना, डिम्यूशन ऑफ रिप्रोडक्टिव फंक्शन बाई डिक्रीजिंग द सिंथेसिस ऑफ गोनाडोट्रॉपिक रिलीजिंग हार्मोन. दिस अफेक्ट दिस सीआरएच कैन अफेक्ट द जीएनआरएच and hence it can affect the ovary function. ठीक है, तो menstrual cycle में भी disturbance कर सकता है. ठीक है, decrease the feeding activity, decrease in feeding activity and growth को कम कर सकता है. stimulation of the release of cytokine in immune cells, immune system को activate कर सकता है by releasing cytokines. तो these are very unimportant. ये important तभी हो जाता है ना जब excess secretions होता है CRH. तो हमने CRH पढ़ा, CRH का सिंथेसिस पढ़ा है ना, और एक्शन ऑफ CRH पढ़ा कहाँ कहाँ होता है. ठीक है, हम लोग पढ़ेंगे रोल ऑफ एडिनो ACTH हार्मोन. CRH के बाद ACTH हार्मोन इंपॉर्टेंट. ACTH इज सिक्रेटेड बाय एज यू ऑल नो कॉर्टिकोट्रॉप्स विच फॉर्म्स 20% ऑफ एंटी पिट्यूटरी सेल्स. इन ह्यूमन फीटस ACTH synthesis and secretion begin 10 to 12 week of gestation. So when a mother is of 3 months pregnancy, then only ACTH secretion and synthesis is being started just before the adrenal cortex develops. So before the adrenal cortex has been developed, ACTH in pituitary already doing its work. Means sometime that signifies that for ACTH to function, adrenal cortex is not necessary in the fetus. Some ACTH has a function which are necessary without the involvement of cortisol, corticosteroids. The direct effect of ACTH is also important in the fetal life. That's why 10 to 12 week of gestation, ACTH beginning to be synthesized and its action begins. Now let's study about the chemistry of the ACTH. ACTH contains 39 amino acids, molecular weight 4500 Dalton, and it is 1 to 24 amino acids, out of 39 amino acids, 1 to 24 amino acids, they are active. They are known as active portion of the peptide. And after that, 29 to 39, 15 amino acids, they are inactive and has function of only stabilization. They keep the whole protein of ACTH is stable from the 25 to 39 amino acids. The first 124, they are the most active protein, active portion of this protein, right? Now synthesis. Now ACTH along with other peptides in the plasma are derived from a single precursor, that is POMC, very frequently asked in MCQs, POMC, pro
opiomelanopodin. This is the single precursor from which ECT is derived, and it is consists of 241 amino acids, right? So what are the hormone that this POMC group, if you question aata hai ki POMC group mein kaun kaun se hormone hote hai, that means usse POMC group se kaun kaun se hormone derive hote hai, right? 241 amino acid ka ye POMC jo hota hai pro opiomelanopodin, isse ACTH pehla hormone. Dusra hormone hai melano, naam chupa hua hai, melanocytes stimulating hormone, that is MSH. The alpha and beta MSH are produced in the intermediary lobe of the pituitary, which are rudimentary. इसी से पता लग गया होगा कि ये मिनरलोसाइट जो है वो एनिमल में ज्यादा इंपॉर्टेंट है MSH, और ह्यूमन में कम होता है, ठीक है. बीटा लिपोप्रोटीन एंड बीटा एंडोर्फिन. एंडोर्फिन के बारे में कहा गया है कि ये एंडोर्फिन का बारे में आप लोगों ने सुना है, नहीं तो जान लो कि इट इज इंक्रीज ड्यूरिंग एक्सरसाइज. इट इज अ मूड रिलैक्सिंग एंड पेन रिलीविंग सब्सटेंस, ठीक है. बीटा एंडोर्फिन, ठीक है. तो ये ACTH का क्या हुआ, सिंथेसिस हुआ POMC से. नॉट ओनली ACTH, उस ग्रुप के और भी हार्मोन के बारे में हम लोग ने पढ़ा है, बीटा एंडोर्फिन, बीटा लिपोप्रोटीन, MSH एंड ACTH, राइट. नाउ मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ऑफ ACTH, एज लाइक CRH, ACTH ऑल्सो एक्ट थ्रू द साइक्लिक AM. That means ACTH binds the ACTH receptor, and this ACTH receptor complex, ACTH and ACTH receptor complex, activate the cyclic AMP, and this cyclic AMP leads to phosphorylation of different enzymes and histone protein, which results in a biological action. ठीक है, सेकेंड मैसेंजर तुम पढ़ोगे तो यही होगा कि पहला रिसेप्टर हार्मोन कॉम्प्लेक्स बना, उसके बाद कोई सेकंड मैसेंजर इन्वॉल्व हुआ, सेल के अंदर गया और वो डिफरेंट हार्मोन को एक्टिवेट या इनएक्टिवेट किया, और उस हिसाब से वो या तो जीन को डीएनए को एक्टिवेट किया, इनहिबिट किया, उसके हिसाब से प्रोटीन बने या ना बने, उस हिसाब से उस सेल का फंक्शन जो होता है वो कंट्रोल होता है, राइट. नाउ एक्शन ऑफ ACTH, व्हाट आर द एक्शन ऑफ ACTH डाउन टू द एड्रिनल कॉर्टेक्स, राइट. डाउन फ्रॉम द पिट्यूटरी टू द एड्रिनल कॉर्टेक्स में क्या एक्शन होता है. ACTH इज प्राइमरी कंसर्न विद द ग्रोथ एंड फंक्शन ऑफ एड्रिनल कॉर्टेक्स. नॉट ओनली इट ट्राई टू स्टिमुलेट अ डिफरेंट हार्मोन फ्रॉम द एड्रिनल कॉर्टेक्स, बट फॉर ग्रोथ ऑल्सो, इट इज इंपॉर्टेंट फॉर इट्स ग्रोथ ऑल्सो. दैट्स वाई ACTH इन, नाउ यू कैन अप्रिशिएट दैट ACTH इन फिटल लाइफ क्या करता है, वो धीरे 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 सिक्रीट करके एड्रिनल कॉर्टेक्स को बच्चे में धीरे धीरे फिटल लाइफ में बढ़ाता है, ग्रोथ करवाता है ना. इट प्रोमोट्स कन्वर्जन ऑफ कोलेस्ट्रॉल टू प्रेग्नेनोल. वी हैव स्टडीड अबाउट दिस, वेयर कोलेस्ट्रॉल एड्रिनल कॉर्टेक्स लिया, जब सेल के अंदर गया, उसके बाद कोलेस्ट्रॉल से क्या बनता है, प्रेग्नेनोल. कहाँ बनता है, माइटोकॉन्ड्रिया में. और इस कन्वर्जन को कौन स्टिमुलेट करता है, ACTH, विच इज प्रिकर्सर. दिस प्रेग्नेनोल इज प्रिकर्सर फॉर सिंथेसिस ऑफ ऑल द हार्मोन ऑफ एड्रिनल कॉर्टेक्स, बी इट मिनरलोकॉर्टिकॉइड, बी इट ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, बी इट सेक्स कॉर्टिकॉइड्स, ये सारे हार्मोन को सिंथेसाइज करता है, ठीक है. इट स्टिमुलेट्स द सिक्रीशन ऑफ ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स एंड एड्रिनल एंड्रोजन. सो ACTH, व्हाट इट डज, इट स्टिमुलेट्स द सिक्रीशन ऑफ ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, नॉट ओनली ग्लूकोकॉर्टिकॉइड बट ऑल्सो द एंड्रोजन, बट इट डज नॉट एग्जर्ट डायरेक्ट कंट्रोल ओवर सिक्रीशन ऑफ ग्लूकोकॉर्टिकॉइड. सो इट डायरेक्टली अफेक्ट द एंड्रोजन एंड ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, पॉजिटिव इफेक्ट ऑन ग्लूकोकॉर्टिकॉइड एंड एंड्रोजन, बट इट डज नॉट डायरेक्टली कंट्रोल द सिक्रीशन ऑफ ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, ठीक है. दिस ACTH इनहेंसेस RNA, दैट मीन्स सेम, कोई भी स्टेरॉइड ले लो, सबका वही फंक्शन है कि वो सेकेंड मैसेंजर जो है वो DNA में जाकर वहाँ के ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन को अफेक्ट करता है, उसी से प्रोटीन बनता है ना. तो इट इनहांसेस RNA एंड प्रोटीन सिंथेसिस इन एड्रिनल ग्लैंड्स एंड दस प्रमोट्स द एड्रिनल कॉर्टेक्स ग्रोथ. ACTH इंक्रीजेस द साइज रैदर देन द नंबर. ACTH इंक्रीजेस द साइज रैदर देन नंबर ऑफ एड्रिनल सेल्स. नाउ हियर वन क्वेश्चन फॉर यू ऑल, व्हाट
what is the term we use for increase in size? What term do we use for increase in number? For increase in size, we call it hypertrophy. For increase in cells, number of cells, we call it hyperplasia. So this ACTH causes hypertrophy of the cells of adrenal cortex rather than the number of adrenal cortex. It does not cause hyperplasia, it causes hypertrophy. And in the absence of ACTH, that's why the size of adrenal shrinks, atrophied. Okay? So these are important hormones, as I told you, for the growth. And since it increases the size and not the number, that's why in the absence of ACTH, the size of the whole, not only the one or two cells, the whole of the cell, and hence the whole of the gland, whole of the zone, it shrinks. Now, extra adrenal action of ACTH. So you'll have to wonder that it is not only ACTH acting only on the adrenal cortex, but also extra adrenal action is also there. And what is that? And that too when levels are very high. So it is not in normal condition, abnormal condition, which are seen in some abnormal condition, and that include lipolysis, when there are excess of ACTH. Okay, excess of ACTH, then in adipose tissue there will be lipolysis, and enzyme is the lipase. It will also affect the beta cell. If there is an excess of ACTH, it will also affect the beta cell of pancreas to release the insulin. Right? In excess, ACTH can also increase growth hormone secreting cells. In excess, the ACTH will have MSH-like effect. What is MSH? MSH is melanocytes-promoting hormone. एक ही सेल से तो निकलता है प्रोपिमेलेनोकॉर्टिन से. तो जब ए सी टी एच का ज़्यादा सिक्रेशन होने लगा तो साथ साथ अपने दोस्त को भी खींचा हुआ है, तू भी चल, है ना. तो मेलेनोसाइट स्टिमुलेट हारो, तू भी चल. तू इम्पोर्टेंट नहीं था, तो एनिमल्स भी इम्पोर्टेंट था, बट अभी इम्पोर्टेंट हो गया है बिकॉज मेरे का सिक्रेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, अब तू मेरे साथ भी चल. तो एम एस एच विल बी सिक्रेटेड, एंड एम एस एच इन हायर कंसेंट्रेशन कैन कॉज पिगमेंटेशन, वेरी इंपॉर्टेंट. सो यू विल कम टू नो अबाउट डिजीज कि जिसमें ACTH का सिक्रेशन ज्यादा होता है उसमें पिगमेंटेशन स्किन में ज्यादा होता है. ये साइंस है ना. सो वी विल लेटर सी हाउ दिस एबनॉर्मल हाई लेवल ऑफ ACTH कॉजेज हाइपर पिगमेंटेशन. दिस इज अ साइन ऑफ हाइपर ACTH सिक्रेशन, राइट. नॉट ओनली दिस, वो पर्सन को क्या रहेगा, हाइपोग्लाइसीमिया रहेगा. उस पर्सन को क्या रहेगा, ग्रोथ हार्मोन का ज्यादा सिक्रेशन रहेगा. उस पर्सन में क्या रहेगा, उसका एडिपोज टिश्यू बढ़ के लिपोलाइसिस, उसका बुफेलो हम ज्यादा हो जाएगा. ठीक है, तो ये सब चीज होगा एक्स्ट्रा एडिनल एक्शन. ठीक है, यू कैन पॉज आफ्टरवर्ड्स, यू कैन गो टू द लिंक, यू कैन पॉज व्हेनेवर यू वांट. इफ आई एम टू फास्ट, यू कैन आफ्टर द फिनिशिंग द लेक्चर, यू कैन ऑलवेज पॉज दिस वीडियो एंड लुक फॉर दिस लेक्चर. अदर एक्शन ऑफ ACTH, this ACTH synthesis and receptors for ACTH are also located in some other structures. Not only in the, where ACTH receptors are not only present in the adrenal cortex, but is also present in the other system also. Na? Neuromodulatory or paracrine function in the brain and GIT. So ACTH receptors are present in brain also and GIT also. And there it has neuromodulatory effect. Na? कि वहाँ के न्यूरल सिक्रीशंस को, जो भी होता है न्यूरो ट्रांसमीटर को, वो डिक्रीज या इंक्रीज कर सकता है. पाराक्राइन फंक्शन, पाराक्राइन फंक्शन में क्या होता है, देखिए पाराक्राइन के बारे में पता है, क्वेश्चन में पूछ रहा हूँ. इट इज रिलेटेड टू द और डिनोटिंग अ हार्मोन. पाराक्राइन इज अ हार्मोन विच हैज एफेक्ट ओनली इन द विसिनिटी ऑफ द ग्लैंड सिक्रेटिंग इट. तो वेयर इट इज सिक्रीट्स, see the hormone has to go somewhere, some different places through the what, through the blood. It has action on different places other than its place of secretion, but sometime
when we some hormone has paracrine function, those hormone have effect not only at distant places but also the surrounding. कि भाई कुछ चिप्स का प्रोडक्शन हो रहा है दिल्ली ले जाओ, कुछ अपने आसपास के पड़ोसी को नहीं खिलाओ, है ना, होता है ना कि भाई भेज दे कुछ खुद भी आसपास के पड़ोसी को खिला दें, वो चीज़ होता है पैराकाइन फंक्शन. तो इसका पैराकाइन फंक्शन भी है GIT और ब्रेन में, राइट. ACTH रिसेप्टर्स ओके, ऑफ कोर्स यू नो दिस पिट्यूटरी ग्लैंड से एंड पिट्यूटरी ग्लैंड से ACTH निकलता है, है ना, कॉर्टिकोट्रॉफ्स सेल से. वही कॉर्टिकोट्रॉफ्स कभी कभी ब्रेन के आसपास पड़ोसियों को भी इसका एक्शन दिलवा देता है. ACTH रिसेप्टर एंड ACTH सिक्रीशंस अकर्स इन लिम्फोसाइट्स. इसका यहाँ भी लिम्फोसाइट में सिक्रीशन होता है. इसका मतलब हुआ कि लिम्फोसाइट क्या है, इम्यून सेल्स. इसका मतलब ये हुआ कि अगर वहाँ भी सिक्रीट होता है ACTH, इसका मतलब कोई ना कोई रोल है ACTH का किसमें, इम्यून सिस्टम कोई रिलेशनशिप है ना. ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन सब नहीं है, है ना, ऊपर में जो था वो इंपॉर्टेंट फंक्शन था. रेगुलेशन ऑफ ACTH सिक्रीशन. ऑफकोर्स नाउ यू विल से भाई ऊपर से कैसे कंट्रोल होगा, हाइपोथैलेमस से. नीचे से कैसे कंट्रोल होगा, नेगेटिव फीडबैक से, है ना. तो हाइपोथैलेमिक कंट्रोल ऑन ACTH सिक्रीशन मेनली एक्सर्टेड थ्रू द CRH मेनली. द हाइपोथैलेमिक कंट्रोल इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द फॉलोइंग कैरेक्टरिस्टिक. चूंकि मैंने बताया था कि CRH जो भी डैडल इनपुट्स आते हैं वो हाइपोथैलेमस में आते हैं वाया रास, वाया सुप्राकाइस्मेटिक न्यूक्लियस इन द CRH. तो द CRH अल्टीमेटली इफ इट अंडर गोज डैडल वेरिएशन, ACTH ऑल्सो गोज डैडल वेरिएशन, एंड इफ ACTH अंडर गो डैडल वेरिएशन कॉर्टिसोल ऑल्सो अंडर गो डैडल वेरिएशन, राइट, दे आर इंटर रिलेटेड, राइट. So, diurnal variation in the levels of ACTH and of course the cortisol is due to the variation in upper part, that is the CRH. Okay? There is a large peak of ACTH level and cortisol occur in morning 6 to 8 a.m. Peak isi mein hota hai, isi ke beech mein. During awakening, where you have plasma concentration ranges between the 20 to 100 picogram, jabki एवरेज कितना होगा उसमें 50 होगा. देयर आफ्टर एवरेज डिक्रीजेस मार्केटली टू 5 पिकोग्राम पर एमएल जस्ट बिफोर एंड आफ्टर द पेशेंट और सब्जेक्ट फॉल्स एसलीप. जस्ट यू आर गोइंग टू स्लीप ऑन द बेड दैट टाइम योर प्लाज्मा ACTH लेवल एंड फॉर दैट पर्पज CRH लेवल फॉर दैट पर्पज कॉर्टिसोल लेवल दैट आर डिक्रीज्ड मार्केटली डिक्रीज्ड. सो पीक लेवल 6 टू 8 AM और 8 PM में लो लेवल, राइट. This biological clock is responsible for diurnal variation in CRH, ACTH and cortisol level is located either in the limbic system. If someone asks you, what is the structure responsible, mind my word, what are the structures responsible for this diurnal variation, or you can say circadian rhythm, this is the organ system, limbic system and suprachiasmatic nucleus. This is the parts of the brain that are responsible for the diurnal variation of any hormone, you can say, and the circadian rhythm, same thing. Destruction of any or even both of them abolishes the circadian rhythm, right? Circadian rhythm is diminished or abolished by loss of consciousness. So what are the other strands where there is abolition of the circadian rhythm? One is destruction of or the any or both of the limbic system or suprachiasmatic nucleus, or loss of consciousness. Because loss of consciousness, you have no inputs from the reticular activity system, RAS, so no diurnal variation. Because there has to be something to sense the day and night, right? There has to be something to sense day and night, and since that something is lost, so you can't, your body can't perceive the day and night, right? So the variation will not be there. Loss of consciousness, blindness. These eyes are actually the one sense organ that perceives day and light, right? So no eyes, no perceiveness. Constant exposure to either dark or light. If you are not exposing a person
to day and night variation. ओके इसका मैं एग्जाम्पल दूँ, यहाँ से सुबह में फ्लाइट पकड़े, ठीक यूएसए जाना है, तो चला वहाँ गए तो सुबह ही रहा है, यहाँ से गए तो दिन था, धूप था, गर्मी थी, पता चले वहाँ भी गए, वहाँ भी धूप है, गर्मी है, यार मतलब तो उससे क्या होगा कि वी आर नॉट एक्सपोज टू डार्क, डार्क एक्सपोजर नहीं हुआ, तो हमारा ए सी टी एस का डाइनल वेरिएशन था गड़बड़ा गया, तो जब गड़बड़ा नॉट ओनली ए सी टी एस, सारा हार्मोन का जो भी इस पर डिपेंडेंट है सबका गड़बड़ा जाता है, तो होता क्या है हम लोग उस स्ट्रेस को कोपअप नहीं कर पाते हैं, बिकॉज जो स्ट्रेस के लिए नीडेड था वो सही से सिक्रेट नहीं हो रहा है, कंसंट्रेशन जमाडोल हो गया है, जब होम्योस्टेसिस जमाडोल हो जाए तो हम स्ट्रेस को कुछ देर के लिए स्ट्रेसफुल सिचुएशन में रहते हैं, उसको क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं उस चीज़ को, बहुत लोग ने आंसर सोच लिया, यस जेट लैग, ठीक है उसको बोलते हैं जेट लैग, दो तीन दिन लगता है उसको ठीक होने में, तब तक वहाँ अपनी रेस्ट करता है, उसके बाद थोड़ा अच्छा महसूस करता है, उसकी जो हालत हो जाता है जिनको के लिए जो पहली बार ट्रैवल कर रहे हैं ना, तो यहाँ से दिन में गए मतलब वहाँ दिन में लैंड कर गए, दिक्कत होती है, तो ये होता है जो जब यू आर एक्सपोज टू लाइट लाइट एंड लाइट, व्हेन यू आर एक्सपोज टू डार्क डार्क डार्क, ठीक है. नाउ पल्साटाइल रिलीज, सो दीज हार्मोन्स हैव पल्साटाइल रिलीज, दिस मीन्स दे इज अ यू नो पिक, नॉट दैट पिक मीन्स दिन में ज़्यादा हो जाए, दिन में 8 to 9 AM ज़्यादा हो जाए, वो ऐसा पिक नहीं, थोड़ा थोड़ा रिलीज का जो पिक होता है ना, हल्का हल्का रिलीज का पिक, उसको पल्स, जैसे पल्स हमारा कैसे आता है, डब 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 डब, है ना, उसी तरह इसका पल्साटाइल रिलीज होता है. ACTH has a pulsatile release because CRH has a pulsatile release up to 3 pulse per hour and each pulse lasts for 20 minutes. है ना, cortisol pulse follow the ACTH pulse and this ACTH pulse follow the CRH pulse. Simple है, both frequency as well as amplitude of ACTH pulse is greater in men than women. This is something sexual variation where the ACTH pulse is more in men than in women, but age has a very little effect on the secretion of ACTH. Now release of ACTH response to a stress. तो जब भी stress होगा ऐसा नहीं कि ACTH secretion, पहले CRH को input मिलेगा stress को, CRH increase होगा तब ACTH को increase करेगा, CRH release the NADH release during the stress, ADH is significantly augments the effect of CRS. So, this during a stress, not only CRH releases, this ADH also releases. ADH का function तो है ही, वो water retention, वो जो भी antidiuretic function वो है, एक और function है ADH का, कि वो CR stress situation में CRH को augments करता है. क्योंकि स्ट्रेस सिचुएशन में क्या होता है, हमारा डिहाइड्रेशन भी होता है, एडीएच तो अपना काम कर रहा है भाई कि वो वाटर रिटेंशन करना, वो सबसे उतने के बाहर जाए नहीं, लेकिन वो जो दूसरा हेल्प कर रहा है ना आग को बुझाने में, उसको भी मान लो आग लगी हुई है, तो होता है ना कि जो फायर ब्रिगेड तो काम कर रहा है, साथ में फायर ब्रिगेड के साथ जो कुछ आदमी भी हैं उनको भी, तो अगर वो हेल्प कर रहे हैं तो उनको भी हेल्प करते हैं, है ना कि भाई तुम फायर को बुझाओ, तो उसी तरह का हेल्प ये भी करता है, ये अपना हिसाब तो स्ट्रेस में काम कर ही रहा है एडीएच, दूसरे जो स्ट्रेस में काम कर रहा है सीआरएच उनको भी अजमेंट्स करता है, उनको भी एक्टिवेट करता है. इन सीवियर स्ट्रेस, जब स्ट्रेस बहुत ज्यादा हो जाए, द स्ट्रेस इंड्यूस्ड हाइपरसेक्शन ऑफ एसीटीएच इज कम्प्लीटली ओवर राइट नाउ. सी दिस ब्यूटी ऑफ दिस नेचर कि निगेटिव फीडबैक को भी ओवरकम हो जाएगा, है ना, निगेटिव फीडबैक ओवर, अगर सीवियर स्ट्रेस है तो इवन इफ देयर इज हाइपर सिक्रेशन ऑफ द एसीटीएच बट दे विल नॉट बी यू नो फीडबैक, निगेटिव फीडबैक, निगेटिव फीडबैक मान लो होता है क्या, सी टी एच सिक्रेशन ज़्यादा हुआ तो निगेटिव फीडबैक सी आर एच कम करेगा, सी आर एच कम होगा तो ए सी टी एच भी कम हो जाएगा, है कि नहीं. बट अगर सीवियर स्ट्रेस में एक्सेप्शन है कि सीवियर स्ट्रेस में इवन द हाइपर सिक्रेशन ऑफ ए सी टी एच कम्प्लीटली ओवर राइड द निगेटिव फीडबैक, दिस हाइपर सिक्रेशन कैन नॉट बी इवन सप्रेस्ड इवन बाई इफ द एडिनल कॉर्टेक्स सिक्रेट्स मैक्सिमम अमाउंट ऑफ कॉर्टिसोल, इतना भी कॉर्टिसोल बना ले ए सी टी एच का सिक्रेशन रुकने वाला नहीं है, निगेटिव लॉन्ग निगेटिव फीडबैक लूप से. क्यों?
क्योंकि ये सीवियर स्ट्रेस का सिचुएशन है, इसमें फीडबैक वीडबैक सब भूल जाता है बॉडी, है ना। इसमें बॉडी का एक ही काम रहता है किसी तरह सीवियर स्ट्रेस को कोप करना। स्ट्रेस में इवन एबॉलिश द डायनल वेरिएशन, छोटा मोटा काम सब पीछे हटो, है ना, अभी इंपॉर्टेंट काम करना है। बट पल्सटाइल इज ऑलवेज देयर, ठीक है। ये इंटरेस्टिंग फैक्ट था, है कि नहीं। ब्रेन नट यूरेटिक पेप्टाइड्स, सो इट इज एनालॉग ऑफ एट्रियल नट यूरेटिक पेप्टाइड्स, एएनपी भी बोलते हैं, एएनएच लिखा हुआ, एएनपी भी बोलते हैं। ब्रेन नट यूरेटिक पेप्टाइड्स या एएनपी एट्रियल नट यूरेटिक पेप्टाइड्स, they are both analogs of each other. This BNP also inhibit ACTH release and the ACTH response to CRH stimulation in humans. So BNP has a negative effect on ACTH and CRH. BNP is synthesized well in hypothalamus, and can be considered a corticotrophic release inhibit hormone. ठीक है, सो बीएनपी फंक्शंस लाइक अ कॉर्टिकोट्रॉफिक रिलीज इनहिबिटिंग हार्मोन। देखो हम लोग कभी कभी ना हाइपोथैलेमस के जब हम लोग सेक्रेशंस पढ़ते हैं तो कभी ये टर्म आता है कॉर्टिकोट्रॉफिक रिलीज इनहिबिटिंग हार्मोन, पहले नाम पता नहीं था इसलिए इसको बोलते थे कॉर्टिकोट्रॉफिक रिलीज इनहिबिटिंग हार्मोन ही बोलते थे। अब इसका पर्टिकुलर नेम आ गया है ब्रेन नट यूरेटिक पेप्टाइड, बिकॉज साइंटिस्ट ने पता कराया कि सिर्फ इनहिबिट करना ही फर्स्ट पार्ट फंक्शन नहीं है, कॉर्टिकोट्रॉफ्स को इनहिबिट करना ही इसका फंक्शन नहीं है। दिखाई दे रहा इसका फंक्शन तो नेट यूरेसिस मतलब कि सोडियम को बाहर निकलना भी फंक्शन है इसका, तो इसको एक नाम दे दिया गया भाई कि बीएनपी ब्रेन नेट यूरेटिक पेप्टाइड्स, राइट। नेगेटिव फीडबैक इनहिबिशन जैसे बताया शॉर्ट लूप लॉन्ग लूप वही है, शॉर्ट लूप इसको बोलेंगे जो ACTH जो है लेवल ज़्यादा हो गया और वो हाइपोथैलेमस में जाके सीआरएच सीक्रेशन को कम कर दिया एक्सेप्ट इन द सीवियर स्ट्रेस सिचुएशन, दिस इज द शॉर्ट लूप नेगेटिव फीडबैक। और जो प्लाज्मा कॉर्टिसोल का कंसंट्रेशन ज़्यादा हो गया और वो जाके हाइपोथैलेमस में सीआरएच सीक्रेशन को कम कर दे रहा है या फिर एंड्रियल पिट्यूटरी में ACTH का सीक्रेशन को कम कर दे रहा है, इट इज अ लॉन्ग लूप नेगेटिव फीडबैक, ठीक है। नेगेटिव फीडबैक कंट्रोल ऑफ ग्लुकोकॉर्टिकॉइड्स, क्रोनिकली इलेवेटेड प्लाज्मा लेवल ऑफ फ्री कॉर्टिसोल, रिमेंबर फ्री कॉर्टिसोल एंड नॉट द टोटल कॉर्टिसोल, बिकॉज टोटल कॉर्टिसोल इज वॉट फ्री कॉर्टिसोल प्लस बाउंड कॉर्टिसोल। आई टोल्ड यू द बाउंड कॉर्टिसोल इज इनएक्टिव एज सच, जब तक वो फ्री नहीं होगा ना तो बाउंड कॉर्टिसोल अभी काम ही नहीं है। बाउंड तो टोटल कॉर्टिसोल कभी नहीं बोलेगी, टोटल कॉर्टिसोल मान इसका कन्फ्यूजन कब होता है जब ये कहा गया तुम्हारे में क्वेश्चन में दिया गया, ठीक है, कि नेगेटिव फीडबैक हो रहा है और ऑप्शन में दिया गया फ्री कॉर्टिसोल कितना है और टोटल कॉर्टिसोल कितना है, तुम देखोगे टोटल कॉर्टिसोल का मात्रा बहुत ज़्यादा है उसमें टिक मार दो, नहीं फ्री कॉर्टिसोल मानना है, ठीक है। दिस एफेक्ट इज प्रेजेंट एट टू लेवल्स, ऑन हाइपोथैलेमस टू डिक्रीज द फॉर्मेशन ऑफ CRH एंड ऑन एडिबिलिटी, उन्होंने पढ़ लिया। Now, two important clinical application of negative feedback is negative feedback. इंसान बहुत ही खराब आदमी है, ये बॉडी के नेचुरल सिस्टम होता है उसको भी अपने काम के लिए ला देता है, जरूरी इंसान कौन है, वो डॉक्टर है, भी लोग है, ठीक है। तो टू इंपॉर्टेंट क्लिनिकल एप्लीकेशन ऑफ दिस नेगेटिव फीडबैक क्या है देखते हैं। थेरापेटिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एक्जोजेनस ग्लुकोकॉर्टिकॉइड, रिमेंबर माय वर्ड, एक्जोजेनस मीन्स बाहर से, ये एंडोजेनस नहीं है, ये अंदर का नेचुरल ग्लुकोकॉर्टिकॉइड्स नहीं है, ये बाहर से आप दे रहे हैं, ठीक है। अब देखो क्या होता है, सी द ब्यूटी ऑफ दिस थिंग, व्हेन यू आर गिविंग एंडोजेनस ग्लुकोकॉर्टिकॉइड फॉर अ लॉन्ग पीरियड इट सप्रेसेस द सीक्रेशंस। बोलोगे तुम कि भाई ये तो निगेटिव फीडबैक करेगा, बिल्कुल करेगा, सीआरएस का सीक्रेशन को और ACTH का सीक्रेशन को निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म से कम करेगा, और दिस विल लीड टू अ मार्क डिक्रीज और नियर एब्सेंस ऑफ सीक्रेशन ऑफ एंडोजेनस ग्लुकोकॉर्टिकॉइड्स फ्रॉम एडिनल कॉर्टेक्स, है ना। उसका काम तो भाई आपने आसान कर दिया ना, एडिनल कॉर्टेक्स वो बेचारा मेहनत करके सीक्रेट कर रहा था ग्लुकोकॉर्टिकॉइड्स और वो निगेटिव फीडबैक सब कुछ करवा रहा था, आप तो बाहर से दे रहे हैं एंडोजेनस ग्लुकोकॉर्टिकॉइड्स, उसका काम क्या है, काम थोड़ा के बंद हो जाएगा उसका, ठीक है। तो दे विल मार्क डिक्रीज और नियर एब्सेंस ऑफ सीक्रेशन, इससे क्या इफेक्ट पड़ेगा, हाउएवर द एब्सेंस इज नॉट नोटेड, दिस एब्सेंस ऑफ एंडोजेनस ग्लुकोकॉर्टिकॉइड इज नॉट नोटेड, इवन देर इज अ नो
endogenous group what requires secretion, even there is no any symptom. Because why? All the functions that are caused by glucocorticoids is done by exogenous glucocorticoid that we are doing, right? Because the pharmacological dose of exogenous glucocorticoids continue to perform the physiological function of glucocorticoid. But when this exogenous glucocorticoid आप दे रहे हैं एक महीना दो महीना तीन महीना अचानक से आप बोलेंगे पेशेंट को ठीक है अब आप इसको बंद कर दीजिए अचानक से बंद कर देगा तो क्या होगा सडनली इफ यू स्टॉप दिस exogenous glucocorticoid giving the patient, the hypothalamus, pituitary and adrenal cortex cannot recover suddenly. Because आप उस एक्सिस जो होता है hypothalamus से pituitary में गया pituitary से adrenal cortex में गया उस एक्सिस को ही आप नजरअंदाज कर दिए आपने अवॉइड कर दिया उसको आपने बाईपास कर दिया बाई गिविंग exogenous glucocorticoids for such a longer period. आप चाह रहे हैं कि एक दिन में अब उस वो बॉडी अडेप्ट हो चुका है वो और ऑर्गन अडेप्ट हो चुका है आपके सिक्रीशंस का और एडिनल कॉर्टेक्स से बहुत दिन से काम नहीं किया है तो जो सो रहा है उसको चाहिए कि तुरंत खत्म कर तुरंत वो काम करने लगे तो कुछ टाइम दीजिए एक दो दिन टाइम दीजिएगा लेकिन इस सडनली वी गोइंग टू स्टॉप दिस एक्सोजेनस ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स एंड दिस इज व्हाट हैपेंड इज नोन एज एक्यूट एडिनल डिफिशियंसी एंड इट विल बी कैरेक्टराइज्ड बाय सडन फॉल इन ब्लड प्रेशर अचानक से लॉस हो जाएगा ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स का एंड ग्लूकोकॉर्टिकॉइड मेंटेन द ब्लड प्रेशर वी हैव स्टडीड सडन फॉल इन ब्लड प्रेशर द इंडिविजुअल मे इवन डाई ऑफ एडिनल क्राइसिस इट इज सो डेंजरस टू स्टॉप सडनली द कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स इसीलिए कॉर्टिकोस्टेरॉइड जब भी देते हैं हम लोग कहीं भी देखोगे किसी भी डॉक्टर्स को फिजिशियन को देखोगे कि हम लोग जैसे किडनी स्टोन देते हैं 5 mg तो उसको वन सुबह शाम 4-5 days ठीक है वन टाइम फॉर 5 days हाफ टैबलेट फॉर 5 days इस तरह करके टैबलिंग करके उसको डोज करते हैं ये नहीं कि बस 5 दिन के लिए सुबह शाम दिए 10 दिन के लिए उसके बाद ठीक है बंद कर लीजिए ऐसे कभी नहीं ये बात ठीक है समझ में आया इंटरेस्टिंग था आगे बढ़ते हैं डेक्सामेथासोन सप्रेशन टेस्ट दिस टेस्ट इज बेस्ड ऑन द एबिलिटी ऑफ डेक्सामेथासोन विच इज a potent synthetic, not natural. It is not present, dexamethasone is never present in our body. It is a glucocorticoid which is present, but it is a synthetic glucocorticoid that we are making in the lab, that is dexamethasone. So this is test is based on dexamethasone, ability of dexamethasone to inhibit ACTH secretion. When the hypothalamic pituitary adrenal cortex is normal, the administration of dexamethasone inhibits the secretion of cortisol. तो ये देखा जाता है ये कहने का मतलब कि अगर आपका हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी और एड्रेनल एक्सिस नॉर्मल है नॉर्मल यहाँ से इस हाइपोथैलेमस से पिट्यूटरी एक्टिवेट हो रहा है एसीटीएच आपको कॉर्टिसोल दे रहा है और आप इस नॉर्मल है उस कंडीशन आप डेक्सामेथासोन देते हैं और सिचुएशन नेगेटिव फीडबैक से स्टॉप हो जाता है इसका मतलब कि आपका ये जो एक्सिस है वो नॉर्मल है अगर डेक्सामेथासोन देने के बाद भी अगर आपका ACTH secretion या cortisol secretion inhibit नहीं होता है इसका मतलब क्या होगा मान लो dexamethasone मैंने दिया ACTH कम हो गया cortisol कम नहीं cortisol कम हो गया ACTH कम नहीं हुआ इसका मतलब कि वो cortisol में तो काम कर रहा है adrenal cortex में तो काम कर रहा है ACTH में काम नहीं कर रहा है हो सकता है pituitary gland का adrenal gland का ट्यूमर हो जाए जिसमें कि ACTH जरूर से ज़्यादा इंक्रीज होने लगे तुम कितना भी dexamethasone या बाहर से कुछ भी दे दो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स वो नेगेटिव फीडबैक ना ले ये हो सकता है हम लोग इसलिए dexamethasone सप्रेशन टेस्ट करते हैं ये टेस्ट करने के लिए ये हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी और एड्रेनल कॉर्टिकॉइड एक्सेस नॉर्मल है या नहीं है ठीक है क्या हो गया आगे नहीं रहते हैं ना मिनरल कॉर्टिकॉइड हम लोग बाद में पढ़ते हैं होप यू हैव एंजॉयड द लेक्चर If not, you can say no. थोड़ा दुख होगा भाई. So take care, bye. Thank you so much, guys.